तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं काइन मास्टर की बारीकियां, यानी कि काइन मास्टर से आप छोटे छोटे वीडियो एडिट करते हैं यूट्यूब के लिए। तो उसमें कुछ बारीकियां हैं जिनको आप अच्छे से अगर एडिट करेंगे तो फ्रेंड्स आपका वीडियो ज़बरदस्त बनेगा, वायरल होने के चांस रहेंगे। यहाँ पे टेक्स्ट, एनिमेट, साउंड इफ़ेक्ट और काफ़ी सारे इफ़ेक्ट हैं, उनके बारे में मैं बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना लास्ट तक, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और यहाँ से फ्रेंड्स मैं काइन मास्टर ओपन कर रहा हूँ, तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैंने काइन मास्टर को ओपन किया है। अब देखिए फ्रेंड्स, काइन मास्टर ओपन होने के बाद ये न्यू वर्जन है, ऐसे ओपन होता है। यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट आता है, इस पे एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ से फ्रेंड्स आपको दिख जाएगा क्रिएट। यहाँ से अलग अलग रेशियो हैं, कुछ भी आप ले सकते हैं, लेकिन 16.9 पे ही आपको यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना है। यहाँ से क्रिएट कर देंगे और फ्रेंड्स क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना बैकग्राउंड ले लेना है। तो चलिए मैं बैकग्राउंड ले लेता हूँ यहाँ से एक। तो बैकग्राउंड लेने के लिए फ्रेंड्स मुझे यहाँ से एक बैकग्राउंड लेना है। ये देखिए मैंने ये एक बैकग्राउंड ले लिया जंगल का, क्योंकि ये छोटा सा वीडियो है, मैं आपको इसी में बता दूंगा। और बैकग्राउंड लेने के बाद ये देखिए यहाँ पे ये आ गया है। इसकी थोड़ी सी मैंने लेंथ बड़ी कर ली है, लगभग 22 सेकंड। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मुझे कुछ भी ऐड करना है, जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे कोई भी कार्टून ऐड करना चाहता हूँ। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं एक कार्टून को यहाँ ले आता हूँ, जैसे कि ये बच्चा यहाँ पे खेल रहा है, ये कार्टून। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ ग्रीन स्क्रीन पे ये है, इसके साइड में आपको ब्लैक दिख रहा है, ब्लैक दिख रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ फ्रेंड्स इसको क्रॉप करना पड़ेगा। तो क्रॉपिंग में जाएंगे और क्रॉप को यहाँ से फ्रेंड्स देखिए ऐसे करके यहाँ क्रॉप कर देंगे। ये देखिए यहाँ से ये मैंने क्रॉप किया, अब ये क्रॉप हो गया। और यहाँ से बैक कर देंगे। देखिए वो ब्लैक वाला पार्ट जो वीडियो में था वो हट गया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बैकग्राउंड इसका हटा दूंगा, क्योंकि ग्रीन बैकग्राउंड है, इसको मैं हटा दूंगा। तो नीचे यहाँ स्क्रॉल डाउन करेंगे, क्रोमा की दिखेगा, इस पर एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ से क्रोमा की को ऑन कर देंगे। यहाँ से थोड़ा सा एडजस्ट करने के बाद फ्रेंड्स इसको अच्छे से, जैसे मैं यहाँ पे सेट कर दूंगा, छोटा करने के बाद ये देखिए यहाँ पे सेट कर दिया, बैक कर दिया। अब इसको प्ले करके देखते हैं फ्रेंड। यहाँ पे देखिए ये वीडियो प्ले हो गया, ये लड़का चल रहा है। और फ्रेंड्स ये आगे नहीं बढ़ रहा है, वो कभी आगे बताऊंगा मैं किसी वीडियो में। ये एक ही जगह खड़े हुए कदम बढ़ा रहा है। तो फ्रेंड्स ये आगे कैसे बढ़ेगा ये बाद में बताऊंगा, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट बताने वाला हूँ और टेक्स्ट एनिमेट बताने वाला हूँ और छोटी छोटी जो एडिटिंग के बारीकियाँ हैं वो बताने वाला हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पे दोस्तों ये बैकग्राउंड पे क्लिक किया और यहाँ फ्रेंड्स आ गया सीजर, यानी कि कैंची। एक बार क्लिक करेंगे कैंची के ऊपर और यहाँ दिख जाएगा स्प्लिट। स्प्लिट पे एक बार क्लिक किया तो ये देखिए ये जो बैकग्राउंड हमने लिया था ये 2 भाग में बट गया है। अब यहाँ पे ये प्लस का निशान बैकग्राउंड के बीच में आया, इस पर एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक इफ़ेक्ट आ जाएगा। ये इफ़ेक्ट मैंने डाउनलोड कर रखे हैं फ्रेंड्स, आप भी डाउनलोड कर लेना। तो मैं आपको कई वीडियो में आपको फुटबॉल वाला दिखाया है, तो ये फुटबॉल वाला यहाँ पे इफ़ेक्ट आ जाएगा। ये देखिए फुटबॉल वाला इफ़ेक्ट आ गया है यहाँ पे। और उसके बाद फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ दोबारा चेंज करना चाहता हूँ तो दोबारा क्लिक करूँगा और यहाँ फ्रेंड्स ये देखिए जूम इन आउट आ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए ऐसे वाला एक इफ़ेक्ट आ जाएगा यहाँ पे। और ये देखिए ये थोड़ा धीरे धीरे चल रहा है, तो इसको ज़्यादा कम बढ़ाने के लिए इसकी स्पीड को यहाँ ऐसे कर देंगे। तो अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये लगा दिया हमने। अब इसे फ्रेंड्स यहाँ से प्ले करते हैं और ये देखो इफ़ेक्ट था फ्रेंड्स ये। अब इस इफ़ेक्ट के साथ अगर हमें साउंड देना है तो हम यहाँ पे साउंड भी दे सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे जैसे ये बैकग्राउंड चेंज हुआ, अब यहाँ पे एक साउंड आना चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये देखिए यहाँ दिख रहा है ऑडियो पे क्लिक करूँगा और सबसे नीचे जाने के बाद ऑडियो में यहाँ फोल्डर दिखेगा, फोल्डर पे क्लिक करूँगा और यहाँ देखिए मैंने साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर रखे हैं ये सारे। और यहाँ से फ्रेंड्स मैं ये वाला साउंड इफ़ेक्ट ले लूँगा या ये वाला ले लूँगा। तो ये वाला ले लेते हैं फ्रेंड्स, ये वाला साउंड इफ़ेक्ट लिया मैंने
और ये आ गया हमारा साउंड इफ़ेक्ट। अब देखिए फ्रेंड्स, इसे प्ले करते हैं। ये देखिए अभी भी ये थोड़ा सेट नहीं हुआ है फ्रेंड्स, इसे साउंड को अच्छे से सेट कर लेंगे यहाँ पे। ये देखिए साउंड आ गया हमारा, और साउंड को अच्छे से सेट करने के बाद ये देखिए ये बिल्कुल हमारा म्यूज़िक के ऊपर लग रहा है। अब फ्रेंड्स हम एक कार्टून और ले आएंगे, यही वाला यहाँ पे। अब देखिए यहाँ से मैं गया मीडिया में, और मीडिया से मैंने एक कार्टून और ले लेना है यहाँ पे। ये आ गया कार्टून। अब ये वाला कार्टून ले लेते हैं फ्रेंड्स, और इसको भी फ्रेंड्स क्रॉप करते हैं यहाँ से। ये देखिए इसको क्रॉप करेंगे यहाँ, ये क्रॉप हो जाएगा, और यहाँ से बैक कर देंगे, और बैक करने के बाद क्रोमा की में जाएंगे, ऑन कर देंगे और अच्छे से इसे सेट करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये बात करने लगेगा, जो भी हमारा कार्टून है, कैरेक्टर है कार्टून का। यहाँ से बैक करेंगे, बैक करने के बाद प्ले करके देखेंगे, और ये देखिए फ्रेंड्स कार्टून यहाँ पे आ गया है। अब हमारे यहाँ पे साउंड इफेक्ट भी लगा दिया है, और फ्रेंड्स हमने यहाँ पे एनिमेट देना है अपने टैक्स को। तो यहाँ कुछ भी लिख लेते हैं, तो मैं यहाँ लिखूँगा फ्रेंड्स, ये देखिए लिखने के लिए फ्रेंड्स काइन मास्टर में आपको यहाँ दिख जाएगा लेयर, लेयर पे क्लिक करेंगे, नीचे दिखेगा टैक्स, टैक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ भी लिख देंगे, सब्सक्राइब आवर चैनल। यहाँ पे सिर्फ इतना ही लिखना है, आवर चैनल। और बस इतना करने के बाद फ्रेंड्स अब आपका टैक्स यहाँ आ जाएगा, और इस टैक्स को जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे आएंगे फ्रेंड्स, और थोड़ा नीचे आएंगे, और यहाँ दिख जाएगा बैकग्राउंड कलर। इस पर क्लिक करने के बाद इसे यहाँ से ऑन कर देंगे। अब देखिए हमारा कलर जो बैकग्राउंड आया है वो सिर्फ टैक्स के पीछे तक है, लेकिन हमें यहाँ पूरे में ये बैकग्राउंड कलर चाहिए, तो यहाँ से इसे भी ऑन कर देंगे। अब देखिए ये पूरा आ गया है। इसको थोड़ा इधर साइड में ढकेल देंगे, यहाँ ढकेल दिया देखिए। और फ्रेंड्स यहाँ दिखेगी चाबी यानी की, इस पर एक बार क्लिक करेंगे, और फ्रेंड्स इस पर क्लिक करने के बाद, और फ्रेंड्स की पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ से थोड़ा आगे बढ़ा लेंगे। ये देखिए आगे बढ़ा लेना है, और फ्रेंड्स इस वाले को जो हमने लिखा था इसको अपनी फिंगर की यानी कि उंगली की सहायता से ऐसे करके इसको आगे बढ़ा देना है। ये आगे बढ़ जाएगा यहाँ से, ये देखिए ये आगे बढ़ गया, और बिल्कुल गायब कर देना है। अब हमने यहाँ पे अपना टैक्स गायब कर दिया है, और टैक्स गायब करने के बाद यहाँ से बैक कर देंगे, और इस टैक्स को थोड़ा दबा के रखेंगे और कहीं भी ले जाएंगे अपने वीडियो में। तो मैं अपने टैक्स को यहाँ पे ले आता हूँ, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं क्योंकि ये काफ़ी तेज़ी से चलने वाला है यहाँ पे दोस्तों। तो अब अपने वीडियो को यहाँ प्ले करके देखिए फ्रेंड्स, ये मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए मैंने वीडियो को प्ले किया। अब ये जब हम टैक्स के पास पहुँचेंगे तो हमारा टैक्स एनिमेट हो जाएगा, यानी कि हमारा टैक्स चलेगा। जैसे कि न्यूज़ चैनलों पर आपने देखा होगा टैक्स नीचे चलते हैं, वैसे हमारा टैक्स भी चलेगा। ये देखिए सब्सक्राइब आवर चैनल भाग गया, यहाँ से आया और उधर निकल गया है। फ्रेंड्स ऐसे करके आप अपने वीडियो में टैक्स को एनिमेट कर सकते हैं। तो वीडियो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे 2-3 इफ़ेक्ट बताए। अगर आपको और भी जानकारियाँ चाहिए काइन मास्टर की तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपके लिए एक वीडियो और बना दूँगा। 2 वीडियो हो सकेंगे तो 2 बना दूँगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़रूर लाइक करना, क्योंकि इसी तरह के वीडियो आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। आपकी कोई समस्या YouTube को लेकर हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं उसके बारे में बताऊँगा। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो आपने पूरा देखा।